नमस्कार, मैं हूँ ईप्सा और यह है एक कहानी, एक कविता मेरी चारू। यह है एक 40-45 वर्ष की युवती, नाम चारू। जैसा नाम उससे भी मानो 4 गुना शीतल, शांत, हद शर्मीला मुखड़ा। शायद बना ही चारूचंद्र को लजा देने के लिए था। इतना मनमोहक कि चांद भी ईर्ष्या की अग्नि में तपकर सूरज बन जाए। सुकोमल तो ठीक, ईश्वर ने प्रतिभाएं देने में भी पूरा का पूरा कुबेर खजाना ही लुटा दिया था। कोई कला, कोई कार्य में अगर कोई उसमें नुक्स निकाल दे ना, तो मैं उसके पैरों की तरह गुजर जाऊं। बोली में शक्कर, आंखों में सिर्फ प्रेम, हृदय में दया, ममता और शोखी ऐसी कि स्वर्ण हिंडी भी शर्मा के 9-2-11 हो जाए। ऐसी है मेरी चारू। परंतु कालचक्र किसका सगा हुआ है, जिस पर ऊपर वाले की जितनी नेमत, काल को उससे उतनी ही 36 का आंकड़ा। भले श्वेत मनुष्य की तो किस्मत में ही ग्रहण होता है। साल गुजरे, गृहस्थी की भागदौड़, धूप छांव में सारी हंसी, सारी कलाएं ऐसी धंसी कि अब तो सिर्फ बंजर सूखी रेत ही नजर आती है। हाँ, कभी कभी बेख्याली में अपनी ही लिखी कोई कविता गुनगुना जाती है, तो ऐसा लगता है उजड़े उपवन में समीर का एक मन चला झोंका गुजर गया हो। मगर फिर वही उदासी, फिर वही उमस। बताने के लिए चारू के पास कोई कारण भी नहीं समझ आता था। बस यूं ही सारी इप्सिताएं, सारी उमंगे मुंबई की एक तंग गली में 15वें माले पर आधे कमरे के पिंजरे में सिमट कर रह गई थी। पर खुदा इतना भी बेरहम नहीं हो सकता। चारू जैसी परी के लिए तो बिल्कुल भी नहीं। कुछ ऐसा हुआ उसके घुटे हुए जीवन में कि न जाने कहां से कलियों के स्पर्श ने, बरखा की सुगंध ने, पूरे वातावरण ने जैसे जोर से झंझोर के चारू की मातम की सी निद्रा से जगा दिया। जिस मां की जाई थी चारू, जिस ममता के झूले में झूली थी चारू, वही मां सरस्वती, लक्ष्मी, शक्ति बन के आई उसकी आंखें पोंछने, उसके आंसू पोंछने। जी गई चारू, खिल गई वो, अपने ही ख्यालों सपनों में, ब्रह्मांड में दूर घुल गई वो। अपनों के साथ तो थी वो, पर अपने में भी रम गई वो। कविता मेरी चारू। भोर हुई तो लता पत्र पे सिमटे कोमल ओस के मोती, सीपी में से सागर धुन, सीपी में से सागर धुन या फिर बैकुंठ सा शंखनाद सुनाती। गोधुली में गिरता अमृत हृदय वीणा के तार छेड़ दे। धरा की खुशबू सौंधी सौंधिल मन आंगन पावन कर महका दे।
पलक उठे तो नभ में धनुष सतरंगे, नयन कवि बन जाते हैं। फूलों को मान अक्स उसी का, फूलों को मान अक्स धनुष का, सतरंगी धनुष का, पांव वे चंचल थिरक जाते हैं। चारों की शीतलता को परखे, इतनी अग्नि तो दिनकर में भी समाई, पर हर पुष्प लता बेल ने बढ़कर, हर पुष्प लता बेल ने बढ़कर चारू चंद्र की चमक बढ़ाई। कितने झिलमिल तारे हैं, कितने ऊंची लहरें हैं, उनकी गणना कर। कितने झिलमिल तारे हैं, कितनी ऊंची लहरें हैं, उनकी गणना कर, उनको गिन कर उतना ही सुख पूरे जग में फैला दूं, उतना ही सुख पूरे जग में फैला दूं। जुगनू भंवरे तितली पकड़ूं या शोखी, जुगनू भंवरे तितली पकड़ूं या इन्हीं की ज्योति धुन रंग से हर जीवन को पुलकित कर दूं। जुगनू की ज्योति, भंवरे की धुन, तितली के रंग, हर जीवन को पुलकित कर दूं। बेपरवाह चंचल हवा आंचल केश बहा ले जाए। जब धूल छटी मन से, बेपरवाह चंचल हवा से धूल छटी मन की, पावन से मन हुआ ये। जब धूल छटी पावन सा मन ये खुद ही से बतलाना चाहे। अब कैसे रहे हाथ ये जड़, कैसे रहे हाथ ये जड़, कैसे रहे मौन ये कलम, जब पूरी सृष्टि ही मेरी अंतर्वाणी को सुनना चाहे, मेरी अंतर्यामी। आओ चारू, जग बंधन को तज के अपने और अपनों संग झूमो। मुझ प्रकृति माँ के आंचल के भीतर पुनः सरस्वती देवी सी बनकर कोमल कंवल आसन पर विराजो। चारू, पुनः सरस्वती देवी सी बनकर कोमल कंवल आसन पर सिधारो। धन्यवाद।